देख रहे हैं पाक 99 न्यूज़ HD और मैं हूं सुबह ज़िया। नजर डालते हैं अब तक की अहम तरीन खबरों पर। खबर शामिल करते हैं पाकपतन से। पाकपतन सर्दी रातों को यादगार बनाने के लिए बॉनफायर पार्टी का एहतमाम किया गया। नौजवानों ने हल्ला गुल्ला किया और बारबेक्यू पर खूब हाथ साफ किए। मज़ीद तफसीलात जानते हैं ज़हूर अहमद खिची की रिपोर्ट में। खून जमाती सर्दी में तपती आग के शोले और जलते कोयलों पर तिकों की भीनी खुशबू। पाकपतन के निजी कॉलेज में लकड़ियां जलाकर बोनफायर प्रोग्राम का एहतमाम किया गया। नौजवानों ने खूब हल्ला गुल्ला किया और बारबेक्यू पर हाथ साफ किए। हमारे लिए ये प्रोग्राम रखा गया है बोनफायर का, जिसमें हम भरपूर तरीके से हल्ला गुल्ला कर रहे हैं। कॉलेज के प्रिंसिपल प्रोफेसर हाशिम अली नूर ने कहा कि पार्टी का मकसद तुलबा को तफरीह के मौके फराहम करना है। अपने बच्चों के लिए बॉनफायर एक प्रोग्राम का अरेंज करवाया है और उस बॉनफायर के अंदर क्या है कि साथ साथ बारबेक्यू का भी हमने एक अरेंजमेंट करवाई है। इस प्रोग्राम को करवाने का मकसद क्या था कि हमारा बच्चा सिर्फ ना किताबी कीड़ा हो, बल्कि तालीमी मैदान के साथ साथ वो अदर जो एक्टिविटीज़ हैं, को करिकुलर एक्टिविटीज़ हैं, वहाँ भी हमारा बच्चा जो है सेल्फ कॉन्फिडेंस करते हुए वो एक अच्छा परफॉर्म कर सके। कॉन्फिडेंस को इतना जो है वो इस लेवल पे लेकर जाएं कि वो कल को आने वाले जो उनके इम्तिहानात हैं, इंटरव्यूज़ हैं, दूसरी चीज़ें हैं, उनमें जो है अपना अच्छे तरीके से परफॉर्म कर पाएँ। सर्दी की ठंडी रात में म्यूजिक का तड़का लगा तो शुरा ने खूब हल्ला गुल्ला करते हुए एंजॉय किया। दोस्तों ने गपशप लगाई और महफिल को यादगार बनाया।